तो हे गाइस, कैसे हो आप लोग। वेलकम टू रंग्स ब्लॉग। है 26 अप्रैल। अभी हो रहा है 8 AM। तो आज कॉलेज जाएंगे। अभी तो नहाना कंप्लीट हो गया, तो कुछ खा लेते हैं। तो आज दाल चावल खाएंगे। दाल चावल बना है अभी, देखो दाल चावल। तो खाना हो गया और थोड़ा क्या बोलते हैं, छोला और मटर भिगो के रखा था कल रात को, उसे बॉयल भी करके ये ले जाऊँगा। दोपहर को खा लूँगा कॉलेज में। तो चलिए कॉलेज जाते हैं। बैग ले लिया, ड्रेस भी पहन लिया। कॉलेज ड्रेस नहीं पहना क्योंकि वो थोड़ा मैला हो गया है। दिखा देता हूँ, ये रहा, थोड़ा मैला हो गया है और साफ़ करना भी मैं भूल गया था। तो चलिए नहीं आया है अभी। सब आ रहे हैं, कोई भी नहीं आया है। हम 4 जने ही आए हैं अभी। सब लोग आना बाकी है, या नहीं आएगा पता नहीं। मैं घर आ गया हूँ और अभी फ्रेश भी हो गया, हाथ मुँह धो लिया और अभी थोड़ा एक्सरसाइज करेंगे। एक्सरसाइज करने से पहले कुछ खा लेते हैं। पता नहीं, थोड़ा सर में दर्द हो रहा है गर्मी की वजह से। बाहर बहुत गर्मी है और गर्मी में आए हैं, इसलिए थोड़ा हेडेक हो रहा है। बता देता हूँ, ये सब कुछ मेरा नहीं है। ये मैं जिस भैया के घर पे रहता हूँ वो सब उस भैया का है। गैस अभी नहा लिया है, अभी हो रहा है 8:30 AM। तो अब कॉलेज जाऊंगा। कॉलेज के बाद घर जाऊंगा। घर जाते रात को 8-9 बज जाएंगे। यार आपको क्या ही पता होगा, आप तो 2-3 मिनट में पहुंच जाएंगे घर। तो चलो। और हाँ, कल और अभी सुबह कुछ नहीं पका है। कल मैं थोड़ा लाछा ले आया था और थोड़ा मिल्क ले आया था, तो वही खा के जाएंगे, वही तैयार कर लेते हैं। और गाइस हाँ, मैंने एक बार बोला था कि मैं जब भी ब्लॉग स्टार्ट करता हूँ तब मेरे साथ कुछ ना कुछ अनर्थ हो जाता है। मेरा पहला हेडफोन ख़राब हो गया था, सिम कार्ड ख़राब हो गया था, मेरा फ़ोन चला गया और अभी देखो गिलास भी टूट गया। मतलब क्या ही बोले, कुछ ना कुछ हो ही जाता है। और ऐसा नहीं कि मुझे जो चीज़ ज़रूरत नहीं है वो चीज़ कुछ हो जाए, क्योंकि जो चीज़ मेरा फेवरेट है वही ख़राब हो जाता है या टूट जाता है। देखो ये मेरा गिलास, इससे ही मैं पानी पीता था, मेरा फेवरेट गिलास था, तो ये भी टूट गया, नया लेना पड़ेगा।
जाएगा। चलो गाइस, हो गया है लच्छा, इसे खा लेंगे। थोड़ा भैया को भी दिया है। चलिए जाते हैं, निकल पड़ते हैं वहाँ से। और तो गाइस, मैं अभी घर आ गया हूँ। अभी हो रहा है 8:06 PM और अभी बहुत टायर्ड हो गया हूँ एकदम। थोड़ा नहा लूँगा और भूख भी बहुत लगा है, बहुत ज़ोर से भूख लगी है। सुबह खा के निकला था और लाछा, और फिर दोपहर स्कूल कॉलेज में वैसा कुछ नहीं खाया। तो अभी जाके देखते क्या बना है, वही खा लेंगे। तो गाइस, मैं डिनर करके आ चुका हूँ और इस ब्लॉग के ही पर एंड करते हैं। आप सबको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल, एंड अपने फैमिली से ज़रूर शेयर कीजिए मेरा वीडियो। अगर अच्छा लगा तो लाइक भी दीजिए। विशाल भी आ गया है, ये देखो। तो मिलते हैं दूसरे ब्लॉग पे जल्दी, तब तक के लिए बाय। खाना कंप्लीट हो गया, ड्रेस पहन